आप मोहतात हो गए होंगे ना सर। देखिए मैं बहुत सर मुझे डिटेल में नहीं चाहिए। इसमें आपको डिटेल में जाना पड़ेगा। नहीं सर नहीं, मैं आप मुझे ब्रीफ आंसर दो। सर प्लीज सर नहीं। जिसने खाना जी रियली खान साहब के साथ अगर बहस करो तो उनको इजीली गुस्सा आता है। जी तो मैं इतना वेजिटेबल सिर्फ बहस ही करूंगा आपके साथ। नहीं तो आप जाएंगे कहाँ? मैं अपने घर चला जाऊंगा। सर आप छोड़ के जाएंगे ना? नौकरी नहीं छोड़ूंगा, छुट्टी के बाद जाऊंगा। सर हमारा होता 2 बजे से लेके 4:05 तक जाता है। 5:30 के बाद बस ये कि घर गए थोड़ा सा Wow.